तो बाहर निकल जो स्कूल में पढ़ रहा है ना, पहली कंपनी में काम करता था ना, ऐसे कर दिया रे पूरा देख लिया था। बोलता है जाने दो पहली कंपनी में ही काम करके आया, कैसे दबा के लाना है मेरे को तो मालूम। बोला है रिलीवर आएगा तभी जाने का, तुम्हारा रिलीवर आएगा तभी जाने का बोला है। ऐसे ही जाते हैं ना, हाँ ऐसे ही जाते हैं। हाँ उसको हैंड ओवर देने का बात नहीं करते, ऐसे ही जाते हैं हम लोग ऐसे। खड़ा रहो, एक जोन में खड़े रहो, वो लोग कैसे कर रहे हैं। ऐसा जो लगा ना उसको निकाल के उधर का क्या ड्राइव कर रहे हैं अभी। हाँ ना अपनी उधर ताकत लगाना, छोटा होना चाहिए। हाँ बताता हूँ सर से बात करना, यहाँ पे बात करना करें। बोल्ट बोलता है, बोल्ट से हाइट ज़्यादा है क्या, काट लेने का कम हो जाएगा ना, कम हो जाएगा ना, हाइट ज़्यादा है ना, इतना काट देने का, इतना है ना थ्रेडिंग, बाल खराब होता है, इतना कट कर ही निकाल सकते हैं ना। फिर वो आई इधर पैकिंग डाल दो, प्लेट कम है ना, थोड़ा हाइट कम है पाएगा, हाइट कम है ना, काट दो। अभी दूसरा कम वाला है क्या, नहीं ना, काट दो जब मैं लाता है काट दो। जाओ मैं, हाँ ठीक है जाओ, वही निकाल के वो लगा के फिर हाँ निकाल के वो लगा के वो आर्मर ट्रिमिंग नहीं सेट हो जाएगा हो जाए। वो क्या है, पियर्सिंग नहीं कुछ नहीं, हाँ जल्दी हो जाए। अरे उसको साइड में चॉपिंग वगैरह आता है, नहीं वो जितना भी पॉइंट बोलता है यार तब तक ठोका जाता है। नहीं जितना भी अभी क्या होता है, आप सेट कम किया तो भी चॉपिंग आता है, ज़्यादा किया तो भी क्रैक आता है उधर। वो जो साइज में करना चाहिए वो करना चाहिए। हाँ पता है, तो लोग कभी कभी क्या है फटाफट मारने के चक्कर में ठोक देते हैं, तो वैसा जाके चिल्लाने का फिर वो मार देंगे। वो तो देखिए बोला मैं वैसा जाओ क्या, हाँ ठीक है।